पूछा या रसूल इस्लाम अफतल सबसे आला दर्जे का इस्लाम क्या है तो आपने इर्शाद फरमाया मसलमसमसानी वही जो किसी को भी अपने हाथ और ज़बान से तकलीफ़ ना पहुँचाए उसका इस्लाम सबसे आला और अफजल है हमारे माहौल में क्या है जो हर साल हज करे उम्रा करे नफल ज़्यादा पड़े रोज़े ज़्यादा रखे बेशक वो बड़ा इबादत गुजार इंसान है लेकिन मुकम्मल वो है खूबसूरत इस्लाम उसका है जो किसी को तकलीफ़ ना पहुँचाता हर शुमर रजील्ला तरमानसलातरकम तनजिल फ़िस्लात हीसलमसलमून अमसान ही वही मन अद्दमानतुमिनजरतुम रजी अल्लाह तौन जैसे रातों कोठ के रोने वाले फजर की नमाज में इतना रोते थे कि बाज़ात बीमार पड़ जाते थे हैं लोगों तुम्हें तहज़्ज़ुद में किसी को देखो कि वो तहजद के नफलों में धाड़े मार मार के रो रहा है और फूट फूट के रो रहा है तो तुम्हें धोखा ना लग जाए कि बड़ा वली अल्लाह वलीअल्ला वो है बड़ा इंसान वो है तो हमें यह ना धोखा लगे कि बड़ा इंसान है बड़ा वली अल्लाह बड़ा इंसान वो है और वली अल्लाह वो है जो अपने हाथ और ज़बान से किसी को तकलीफ़ ना पहुँचाए और जो किसी को धोखा ना दे अपने मामलात में लेन-देन में किसी को धोखा ना दे वो है सबसे बड़ा इंसान वो है सबसे बड़ा अल्लाह का दोस्त और अल्लाह का वली तो जो किसी को तकलीफ़ ना पहुँचाए जो अपनी ज़बान से अपने हाथ से अपने हाथ से तो वो उसका इस्लाम सबसे ख़ूबसूरत इस्लाम है एक साहब अबू दुजाना अबूद जाना रजी अल्ल वो फरमाते हैं कि अबूद जाना रजी अल्लाह ने बहुत बड़े साहब हैं पहली सफ़ के साहबा हैं सबकून अलून बिनलमहाजरीन अवलार पहली सफ़ के लोग सब कौन अलू जिन्होंने शबकत की इस्लाम में पहले कलमा पड़ा वो इतने बड़े दर्जे का आदमी होकर यूँ फरमाते हैं कि लोग मैं आप लोगों को बताऊँ मेरे पास बख्शिश का सबसे बड़ा अमल कौन सा है तो लोग समझे कहें कि जंग बदर में शर्क हुआ जंग उहद में शर्क हुआ वो सहाबीया जो अल्लाह के नबी के साथ हर सफ़र में साथ रहे किसी सफ़र में गैर हाजिर नहीं थी तो अब अब ने फरमाया मैं तो मैं बताऊँ कि मेरे पास बख्श का सबसे बड़ा अमल क्या है कहा जी क्या है तो वो ये है कि मैंने आज तक अपनी ज़बान से ये अंदर में एक साम बैठा हुआ है ये नागिन है अगर ये नेगेटिव चले और ये शहद है अगर ये पॉजिटिव चले पूरी दुनिया का शहद इतना मीठा नहीं जितना जबान का बोल मीठा है और पूरी दुनिया का समंदर का पानी इतना कड़वा नहीं जितना ज़बान का बोल कड़वा होता है यह ऐसा ज़ख़म लगाती है कि किसी मरहम से दूर नहीं होता और यह ऐसा फ़ंबा रखती है कि हर दवा से बेनियाज कर देती है तो फरमाने लगे मेरे पास बख्श का सबसे बड़ा अमल ये है कि मैंने आज तक अपनी ज़बान से किसी को दुख नहीं पहुंचाया और दूसरा ये है कि मेरे दिल में किसी इंसान के बारे में कोई बुगज़ नहीं कोई नफरत नहीं कोई हसद नहीं क ये मेरे पास बख्श का सबसे बड़ा अमल है तो सबसे आला इस्लाम क्या है जो किसी को तकलीफ़ ना पहुँचाए फिर उसने पूछा अयोली ईमान अफ़ल यारसोल्ला सबसे अली दर्जे का अकीदा किसका अच्छा है सबसे से दर्जे का ईमान किसका है सबसे से दर्जे का ईमान और आज के ज़ुबान में उसको अकीदा कहते हैं तो सबसे से दर्जे अब अकीदे पर कितने फ़िरके बन गए कितनी लड़ाइयाँ झगड़े नफरतें एक दूसरे के जनाजे नहीं पढ़ते एक दूसरे को सलाम नहीं करते एक दूसरे की खुशी में शरीक नहीं होते काफ्री बना दिया है तो मुजफी हजार रसोल्ला रसूलुल्लाह सबसे अली दर्जे का ईमान क्या है या आज की ज़ुबान में सबसे से दर्जे का अकीदा किसका है तो आपने हुस्नुल अखलाक सबहान अल्ला चारों सवालों का एक ही जवाब अल्फाज मुख्तलफ़ थे जवाब एक था आपने कहा सबसे अली दर्जे का ईमान सबसे से दर्जे का अकीदा उसका है जिसके अखलाक अच्छे हैं जिसके अखलाक अच्छे हैं एक सहाबी ने पूछा यारसोल्ला अय्यू हसनत आवम यार रसोल्ला सबसे बड़ी नेकी क्या है तो आपने कहा हसन अखलाक अच्छे अखलाक सबसे बड़ी नेकी है। फिर उसने पूछा यार रसोल्ला अय्यो सतम सबसे बड़ी बुराई क्या है तो आपने फ़रमाया सू अखलाक बुरे अख्लाक सबसे बड़ी बुराई है गुनाहों में पड़ जाना गाली गलोच लोगों पर झूठे मुकदमे ये आम मामूल बना हुआ है झूठी गवाहियां झूठे मुकदमे और धोखा फ्रॉड फ्रेब ये बुरे अखलाक हैं दयानतदारी सच बोलना सही बोलना मोहब्बत से बोलना माफ करना दरगुजर करना सखावत करना मीठा बोल बोलना किसी को तकलीफ़ ना पहुँचाना लोगों के काम आना लोगों पर एहसान करना अगर पैसा नहीं तो जिसमानी तौर पर उनकी खिदमत करना ये सारे अच्छे अखलाक दुनिया की बेरगती जन्नत का शौक़ अल्लाह से मोहब्बत अल्लाह के नबी से मोहब्बत ये सारे अच्छे अखलाक हैं तो आपने फरमाया फरमायासन अखलाक अच्छे अखलाक सबसे बड़ा अकीदा है और सबसे बड़ा ईमान है तो अब ये सवाल चार हैं जवाब एक है अलफाज मुख्तलफ़ हैं उनका इस्लाम क्या है तो आपने कहा खाना खिलाना मीठा बोल बोलना खाना खिलाना मीठा बोल बोलना अच्छे अखलाक ही तो हैं उसने पूछा ईमान क्या है तो आपने सबर करना माफ करना और सबर और माफ दोनों ही अच्छे अखलाक हैं फिर उसने पूछा इस सबसे आला दर्जे का इस्लाम किसका है तो आपने फरमाया जो किसी को तकलीफ़ ना पहुँचाए अपने हाथ और ज़बान से किसी को तकलीफ़ ना पहुँचाए ये भी अच्छे अखलाक हैं फिर उसने पूछा कि सबसे आला दर्जे का अम ईमान किसका है अकीदा किसका है तो फिर आपने असल लफ्ज़ बोल दिया अच्छे अखलाक। तो चार सवालों का एक ही जवाब एक देहाती आया और आपके सामने बैठ के कहने लगा यार मत दीन दीन क्या है तो आपने फरमाया अच्छे अखलाक। वो यहाँ से उठो और इधर आके बैठ कहने लगे यारसूल दीन तो आपने यूँ आपकी आदत मुबारक थी जब आप किसी की तरफ मतवज होते थे तो ऐसे नहीं होते थे जैसे हमारे नबी पाक की आदत थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मैंने कोई इधर से कोई बोला था या रसूल अल्लाह तो ऐसे की बजाय ऐसे करते थे जी पूरा सीना उसको देते थे तो अब वो यहाँ से उठ के इधर आया तो आप ऐसे हुए आपने कहा अच्छे अखलाक यहाँ से उठ वो इधर आ गया मैंने कहा यार अल्लाह दीन क्या है आप फिर पूरा उसकी तरफ ऐसे मोड़े तो आपने कहा भाई अच्छे अखलाक फिर तो वो यहाँ से उठो तो तो और पीछे जा बैठा वो कहेंगे रसुल्दीन क्या है तो आप पूरा फिर उसकी तरफ मुड़े कहा मेरे भाई तू कब समझेगा अच्छे अखलाक ये हैं कि गुस्सा ना किया कर वो भी अखलाक की थे अल्फाज बदल लिए तो भाइयों बहनों बच्चों बच्चियों जो भी सुन रहे हो हमारी ज़िंदगी से इबादत इतनी नहीं निकली जितने अखलाक निकल गए हैं और इस्लाम की तकमील इसी पर है आपका फरमान है कि जो अपने अखलाक अच्छे कर ले मैं ज़मानत देता हूँ उसे जन्नतफरदोस में घर ले कर दूँगा जन्नतफरदोस में घर ले कर दूंगा आपने फरमाया मुझे सबसे ज़्यादा महबूब क्यामत के दिन और सबसे ज़्यादा मेरे करीब वो शख्स होगा जिसके अख्लाक अच्छे होंगे इन न अब कुमिया व अखरब को मन्नी मजलसन योमयाम कम अखलाक तो जिसके अखलाक अच्छे होंगे वो सबसे ज़्यादा मेरे करीब होगा सबसे ज़्यादा मुझे महबूब होगा तो क्या के दिन अल्लाह के नबी का कुरब मिल जाए और उनकी मोहब्बत मिल जाए थोड़ा सा ज़बान पर काबू पा लें गे पर काबू पा लें अपने काम कारोबार में सच्चाई दयानदारी को ले आए रिस्क हलाल कमाएँ हराम कामों से बचें और सच्चाई को अपनी ज़िंदगी का साथी बना लें और अल्लाह के जिस चीज़ से रोका है उसे छोड़ दें जिसका कहा है उसको कर लें और कभी ज़्यादती हो जाए तो फिर फ़ौरन माफ़ी मांग लें कोई आप पे ज़्यादती करके माफ़ी मांगने है तो फ़ौरन माफ़ कर दें इंशाल्लाह बगैर हिसाब के अल्लाह ताला जन्नत में